अगर आप भी यही गलती करते हैं अपने पैरट के साथ, उसे इस तरीके से नहलाते हैं, तो आपका पैरट भी बहुत जल्दी है जो मरने वाला है। तो हेलो गाइस, दिस साइड शादाब, वेलकम टू शादाब्स पैरट ब्लॉग। और आप भी अपने पैरट को सोप और इस तरीके से पकड़ पकड़ के नहलाते हैं तो आपका पैरट बहुत जल्दी मर सकता है। जो सही तरीका होता है नहलाने का, बाथ देने का, आप उसे स्प्रे बॉटल से नहला सकते हैं या उसके सामने पानी रख दें, जिससे वो, अगर उसके मन में होगी बेबी पैरट के, तो वो आराम से नहा लेगा। अगर आप ज़बरदस्ती करेंगे और उसे पकड़ पकड़ के नहलाएंगे सोप वगैरह से, तो उसकी डेथ हो सकती है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल की वीडियो में, जब तक सब्सक्राइब करके